Today we will discuss the numericals on Hooke's law. Write the first question. Two bodies of masses m and m dash. Two bodies of masses m and m dash are attached to the lower end of an elastic string. Comma, whose upper end is fixed. And hang at rest, comma, m dash falls off, full stop, show that distance of m from the upper end of the string at time t is a plus b plus c cos under root g by b into t, where small a is the unstretched length, of the string, comma, b and c, the distances by which it would be stressed when supporting m and m dash respectively. ठीक है, क्वेश्चन लिख लिया सबने? नेटवर्क इश्यू के कारण डिस्कनेक्ट हो गया था. क्वेश्चन कंप्लीट हो गया सबका? ओके, सो फिगर से हम लोग स्टार्ट करेंगे. जो भी सिचुएशन दिया हुआ है अकॉर्डिंग टू दैट
सोच के बेटा ये सिचुएशन किस किस पॉइंट पे टेंशन लगेगा। यहां से यहां तक तो कोई टेंशन नहीं है, दिस इज अनस्ट्रेस लेंथ। जब इसको हम लोग मास एम लगा के वो स्ट्रेच कर रहा है, टेंशन लगेगा ये अपवर्ड डायरेक्शन में, जो नेमिंग किया था वही रखती हूँ, लेट इट बी टी वन। ठीक है, फिर सी तक स्ट्रेच कर रहा है एंड इसको हम लोग रिलीज कर दे रहे हैं, इसीलिए वहां का टेंशन उतना इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। तो स्ट्रेच करके फिर कौन सा टेंशन पी लिया हुआ है, शायद सी तक स्ट्रेच किया उसके लिए, या क्योंकि जब ऊपर जा रहा है तो टेंशन आपका अगर लग रहा है तो नीचे आएगा, यानी सी से सी तक स्ट्रेच करने का ही ये टेंशन होगा टी। देखते हैं डिस्क्राइब द फिगर नाउ, फिगर को डिस्क्राइब करते हैं। Let OA equal to small a, let OA equal to small a be the natural length of the string, be the natural length of the string, comma, O is the fixed point, O is the fixed point, and a particle of mass m dash, m होगा वहां पे, a particle of mass m is hanged on the other end at A, is hanged on the other end at A, then the string is extended up to B, then the string is extended up to B such that AB is equal to B, such that AB is equal to small b. Let T1 is the tension of the string at B, which balance the only force, बता सकते हैं क्या फोर्स लगेगा इस सिचुएशन का, फोर्स क्या होगा? वेरी गुड, इट इज एम जी, एम हमने मास डाला है एंड ग्रेविटेशनल फोर्स जो उसको डाउनवर्ड्स पुल करेगा जी, तो बैलेंस द ओनली फोर्स एम जी एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड्स दैट इज क्या लिख सकते हैं लोग, टी वन इक्वल टू एम जी and by Hooke's law, what will be the value of T1? Hooke's law ke according? Soch ke bataye, situation ke according? Hooke's law ke according T1 kya hoga? Lambda B by A, very good, extended length is B and natural length is A, so T1 is lambda b by a, T1 का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ लैम्डा फ्रॉम हियर, T1 की जगह mg डालिए एंड लैम्डा का वैल्यू बताइए क्या आ रहा है यहाँ से, mg a by b, mg a by b, गिव इट एज इक्वेशन 1, क्वेश्चन बना लेते हैं इसको, फिर नेक्स्ट लाइन में लिखिए। नाउ
Now at B, capital B, comma, a particle of mass m dash is hanged. A particle of mass m dash is hanged such that BC equal to small c. Such that BC is equal to small c. Full stop. फिर next line में the string is extended up to capital C. The string is extended up to capital C. Then the particle of mass m dash is dropped. Then the particle of mass m dash is dropped. Comma. The string has tendency. The string has tendency to regain its original extended length. The string has tendency to regain, R-E-G-A-I-N, regain its original extended length, and hence the particle of mass M, capital M, and hence the particle of mass M is going upwards. Next line mein, let p be its position after time t such that BP equal to x, such that BP equal to x. Let T be the tension at P. है ना, m dash falls off हो जाता है, इसलिए वहां का टेंशन का आपका कोई जरूरत नहीं है, जैसा मैंने पहले ही बताया था. सो P पोजीशन पे आया, लेकिन अभी भी उसमें क्या लगा हुआ है, मास m ऑलरेडी लगा हुआ है, तो उसका टेंडेंसी क्या है, उसको डाउनवर्ड से ये करने का, इसीलिए आपका टेंशन का डायरेक्शन अपवर्ड ही रहेगा. तो P पोजीशन का टेंशन हमने T मान लिया. बताइए हुक्स लॉ से व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ T बाय हुक्स लॉ. सोच के ध्यान से देखिए, देन बाय हुक्स लॉ T इज इक्वल टू कितना होगा, इंटरनेट इश्यू चला जा रहा, बीच बीच में कनेक्शन दिख रही. यस इट इज लैम्डा, लैम्डा एक्स बाय एक्स माइनस सी माइनस डिवाइडेड बाय तो नेचुरल लेंथ होता है, तो वो तो चेंज नहीं करेगा. एक्सटेंशन कितना है, प्लस एक्स किसमें ऐड करेंगे, क्या प्लस एक्स क्या ऐड करना है, एक्स. वेरी गुड, फिगर में तो अच्छे से लिखा हुआ है. एक्सटेंशन कितना है आपका, पी पोजीशन पे है तो एक्स, दिस इज द नेचुरल लेंथ है, इसके बाद से आपको लेंथ ऐड करना है. यहाँ से यहाँ तक b मिल रहा है, यहाँ से यहाँ तक x मिल रहा है, इट इज b प्लस x डिवाइडेड बाई a. डायरेक्शन क्या होगा, तो फिगर में मैंने बना दिया है, वैसे ब्रैकेट में लिखिए, एक्टिंग वर्टिकली अपवर्ड्स एंड गिव इट एज इक्वेशन टू. एक्टिंग वर्टिकली अपवर्ड्स फिर नेक्स्ट लाइन में लिखिए, सीन्स एक्सलरेशन ऑफ द पार्टिकल d2x by dt square acting vertically downwards therefore
therefore comma the equation of motion is again mg into 2q इंटू तो नहीं होगा, क्या होगा? एम जी माइनस टी, क्योंकि दोनों का डायरेक्शन अपोजिट है. एम जी डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, टी अपवर्ड एक्ट कर रहा है. इट इज एम डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर इक्वल टू एम जी माइनस टी. एम जी माइनस टी, टी का वैल्यू पुट कीजिए, सिंप्लीफाई करना है एंड दिखाना है. सबसे पहले ये एक्सलरेशन जो है डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर से जो इक्वेशन मिलेगा दैट विल बी एम एस एच एम. ट्राई कीजिए, सिंप्लीफाई कीजिए, टी का वैल्यू पुट कीजिए, थोड़ा सिंप्लीफाई करो एंड टेल मी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर. कितना मिल रहा है आपको? लैम्डा भी पुट कर सकते हैं, लैम्डा भी इक्वेशन वन में हमने निकाला हुआ है एंड टी इक्वेशन टू में निकाला हुआ है. दोनों को यूज करके सिंप्लीफाई करना है वैल्यू ऑफ डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर. सिंप्लीफाई करके बताइए, वहां पे लिखेंगे जहां पे टू यूज कर रहे हैं यूजिंग इक्वेशन टू, जहां पे वन यूज कर रहे हैं यूजिंग इक्वेशन वन. It will be d2x by dt square equal to minus d by b into x. Lambda and t दोनों put करना है. पहले t आप डालोगे, t में lambda यूज है, equation वन से lambda का वैल्यू डालिए, simplify कीजिए, बताइए ये आना चाहिए. किसी को मिला? नहीं कैंसिल होगा, ध्यान से कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक हो. आ गया ये स्टेप, तो कंटिन्यू कीजिए. जिनका नहीं आया है घर पे चेक करो, ठीक है? कैलकुलेशन घर पे चेक कीजिए, इसको कॉपी डाउन कीजिए, ये आना चाहिए. डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर इक्वल टू माइनस जी बाई बी इंटू एक्स. जी एंड बी कॉन्स्टेंट है तो हम लोग जी बाई बी को सम अनदर कॉन्स्टेंट न्यू से रिप्लेस कर सकते हैं. तो दिस कैन बी रिटन एज डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर इक्वल टू माइनस न्यू एक्स, वेयर न्यू इज इक्वल टू जी बाई बी. तो ये किसका इक्वेशन है? माइनस न्यू एक्स एस एच एम का. Give this also equation 3. Okay. Which shows that motion of the particle is SHM. आपका एम क्या फाइंड आउट करना है इस क्वेश्चन में, बता सकते हैं? क्या फाइंड आउट करना है हम लोग? यस, एक्स, वेरी गुड. डिस्टेंस एक्स फाइंड आउट करना है, फिर हम लोग एम से डिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे, वो ऐड हो जाएगा. तो एक्स हम लोग को फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, बता सकते हैं आगे कैसे प्रोसीड करेंगे? SHM में कैसे प्रोसीड करते हैं आगे? Yes. दोनों साइड मल्टीप्लाई कीजिए 2dx by dt से, उसके बाद सिंप्लीफाई करिए, फाइंड द वैल्यू ऑफ dx by dt कितना आ रहा है देखिए, फिर और सिंप्लीफाई कीजिए, फाइंड द वैल्यू ऑफ x. हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. x आपका आ जाना चाहिए जो आपका प्रूफ का फॉर्म था C cos under root G by B into T.
स्मॉल सी। जब आप x का वैल्यू सिंप्लीफाई कर करके निकालोगे इतना आई थिंक आप लोग से हो जाना चाहिए। जो c का वैल्यू है x का वैल्यू आना चाहिए c cos अंडर रूट g बाई v इंटू t। अब आपसे पूछा है m, जो मास m है पार्टिकल उसका डिस्टेंस, तो क्या हो जाएगा अपर एंड से, तो आपका पोजीशन यहाँ पे है अभी, तो अपर एंड से इसका डिस्टेंस निकालना है। x का मतलब आपको ये डिस्टेंस मिला, तो इसमें क्या हो जाएगा और a और b ऐड हो जाएगा, तो योर फाइनल आंसर इज a प्लस b प्लस c cos अंडर रूट g बाई v इंटू, हो जाएगा इतना, हो जाना चाहिए। नेक्स्ट डे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और क्वेश्चंस बनाइए, नोट्स में तो सारा शेयर किया हुआ है। ओके, तो आई एम एंडिंग दिस क्लास।